किसानों के लिए कमाऊ पूत से कम नहीं है यह पेड़, एक बार लगाओ 40 साल तक कमाओ। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे ऐसी ही खेती के बारे में जो आपको 40 साल तक कमाने का मौका देती है। बांस की खेती, जो कि इसमें मेहनत बहुत कम है और कमाई ज़्यादा है। यह फसल आपको 40 साल तक मुनाफा देती है। सरकार की तरफ से फसल के लिए सब्सिडी भी दी जाती है। इस लकड़ी का उपयोग कई तरह के प्रोडक्ट बनाने में किया जाता है। बांस को आप बीज या कटिंग दोनों विधि से लगा सकते हैं। बांस में प्रति हेक्टेयर 500 पौधे लगाए जा सकते हैं। इसकी फसल 3 से 4 साल में तैयार होती है। दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।